नमस्कार मित्रों, आप सभी का हमारे चैनल जीत लर्निंग पॉइंट में बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, मैं आपके लिए कुछ साइंस के क्वेश्चन लेकर आया हूँ। ये वही क्वेश्चन है जो लगभग पिछले सभी एग्ज़ामों में पूछे गए हैं, बार बार पूछे गए हैं। एसएससी, रेलवे, सभी एग्ज़ाम, कंपटीशन एग्ज़ाम के लिए आपके लिए ये उपयोगी साबित होंगे। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, जियोलाइट का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? दोस्तों, जियोलाइट शब्द ये शायद सुनने में आपको कुछ अटपटा लग रहा होगा, नया शब्द है आपके लिए। जियोलाइट, ये जो कॉर्नर में आपको दिख रहा है, ये है जियोलाइट। इसकी आकृति होती है एक मधुमक्खी के छत्ते के समान। दिखने में ये पत्थर जैसा है। तो इसका उपयोग क्या है सामान्य जीवन में? इसका उपयोग है दोस्तों, 1 नंबर ऑप्शन आपका राइट आंसर है, जल को मृदु करने में। जल को मृदु मतलब जल, कठोर जल को मीठा करने में इसका उपयोग आमतौर पे किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलरोधी। जलरोधी मतलब होता है वाटरप्रूफ कपड़े। वाटरप्रूफ कपड़े तैयार करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? दोस्तों, इसका राइट आंसर है 4 नंबर ऑप्शन, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। इसका सूत्र जो होता है Al2O3। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेल की पटरी को जोड़ने के लिए किस अभिक्रिया का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों, रेल की पटरी हो, चाहे मशीनी पुर्जे हो, जो भी भारी लोहे का सामान हो, उन दो टुकड़ों को जोड़ने के लिए एक अभिक्रिया का प्रयोग किया जाता है। उस अभिक्रिया का नाम है थर्मिट अभिक्रिया। तो इसका 1 नंबर ऑप्शन राइट आंसर है, थर्मिट अभिक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइक्रोम। नाइक्रोम किसकी मिश्र धातु है? नाइक्रोम दोस्तों आमतौर पे हम घरेलू उपकरणों में यूज करते हैं। जो ये आपको चित्र में दिखाई दे रहा है, ये है नाइक्रोम। ये लगभग घरेलू विद्युत हीटर होता है, उसमें काम आती है जाली के रूप में, हीटिंग। तो नाइक्रोम किसकी मिश्र धातु है? तो 4 ऑप्शन है आपके सामने। इसका राइट आंसर होगा निकिल प्लस क्रोमियम प्लस फेरिक, ऑप्शन नंबर 3। 3 नंबर ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्प विस्रोधी सुई बनाने में किसका प्रयोग होता है? तो दोस्तों, सर्प विस्रोधी सुई बनाने में ओरिक क्लोराइड का प्रयोग होता है। 3 नंबर आंसर, ओरिक क्लोराइड। ओरिक क्लोराइड का सूत्र होता है AuCl3। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पपीता का वैज्ञानिक नाम। दोस्तों, पपीता आपने शायद कई बार पढ़ रखा होगा और एग्जाम में भी बार बार पूछा जाता है। यह है पपया, केरी का पपया, इसका नाम है केरी का पपया। राइट आंसर होगा 1 नंबर। ये जो कॉर्नर में दिखाई दे रहा है, ये है आपका पपीता। दोस्तों, पपीता का वैज्ञानिक नाम के साथ इसमें और महत्वपूर्ण सवाल है, तो ये चारों ऑप्शन हम क्लियर कर ही लेते हैं। तो केरी का पपाया, इसमें खाने योग्य भाग कई बार पूछा जाता है। तो खाने योग्य भाग है ना, ये मध्य फल भी थी, ये जो हरा हरा दिखाई दे रहा है आपको, मैंने टिक किया, ये है मध्य फल भी थी। आमतौर पे ये वैज्ञानिक नाम कम पूछे जाते हैं, ये पूछा जाता है कि कौन से फल का मतलब कौन सा भाग खाया जाता है। और इसमें सेकंड ऑप्शन है मेजिफेरा इंडिका। मेजिफेरा इंडिका है आम का वैज्ञानिक नाम, और इसका खाने योग्य भाग है मध्य फल बीती होता है। 3 नंबर ऑप्शन है पायरस मेलस, यह होता है सेब का वैज्ञानिक नाम, और सेब का खाने योग्य भाग है पुष्पासन। 4 नंबर ऑप्शन है विटिस विनिफेरा। यह है अंगूर का वैज्ञानिक नाम, और अंगूर में खाने योग्य भाग होता है फल बीती बीजांडसन। 4 ऑप्शन क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में कई बार पूछ रखा है। तो
क्वेश्चन है, भारत रत्न पुरस्कार में भारत रत्न किस धातु से लिखा जाता है? सबसे इम्पोर्टेंट है, भारत रत्न किस धातु से लिखा जाता है? तो दोस्तों ये लिखा जाता है चांदी से। तो ये है भारत रत्न जो कॉर्नर में आपको दिखाई दे रहा है। भारत रत्न में ये वाला भाग है ना, भारत रत्न जो हिंदी में लिख रखा है, इसको लिखते हैं चांदी से। क्वेश्चन पूछा जाए यदि भारत रत्न की शुरुआत कब हुई, तो भारत रत्न की शुरुआत हुई 1954। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थल पर पाया जाने वाला प्रथम पादप कौन सा है? सबसे इम्पोर्टेंट, आज का इस वीडियो का सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, स्थल पर पाया जाने वाला प्रथम पादप कौन सा है? तो दोस्तों इसमें कुछ खास है, ऑप्शन भी 5 दिए हैं, तो ज़रूर इस क्वेश्चन में कुछ खास है। इसका राइट आंसर है दोस्तों ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा। तो मैंने ऑप्शन 5 दिए, इसके अलावा इसका और आंसर क्या हो सकता है? तो ये एक तो पांचों है आपके पादप जगत का वर्गीकरण पूछा जाए तो कितने भागों में है, तो यह है 5, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। ये पांचों हैं पादप जगत का वर्गीकरण 5 भागों में किया जाता है। दोस्तों इस क्वेश्चन की बात की जाए तो इसका आंसर था ब्रायोफाइटा, स्थल पर पाया जाने वाला प्रथम पादप। तो ब्रायोफाइटा के बारे में कुछ और जानकारी है। ब्रायोफाइटा जो शब्द है ये दिया था रॉबर्ट ब्राउन ने। ब्रायोफाइटा शब्द रॉबर्ट ब्राउन ने दिया था। और ब्रायोफाइटा के जनक पूछा जाए तो हेडविग, इसका जनक है हेडविग। ये तो है विश्व में। और भारतीय ब्रायोफाइटा के जनक पूछा जाए तो इसका है SR कश्यप। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, नोट कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आप नोट कर लेना। एक मिश्र धातु है बेनिट मिश्र धातु, शायद बहुत कम सुनी होगी आपने, शायद मुश्किल है आपने सुनी ही होगी या नहीं। बेनिट मिश्र धातु, ये जो कॉर्नर में आपको चित्र है यह है बेनिट मिश्र धातु का। ये किन से मिलकर बनी होती है? तो ये है टिन है 89%, एंटीमनी होती है 9% और तांबा या कॉपर होता है 2%। तो दोस्तों यदि पूछा जाए तो यही पूछा जाएगा इस क्वेश्चन में, बेनिट मिश्र धातु किससे बनी होती है? तो ये होगा आपका आंसर टिन, एंटीमनी और तांबा। तो ये है क्या बेनिट मिश्र धातु? ये एक क्रिस्टलीय माइक्रोस्ट्रक्चर है। क्रिस्टलीय माइक्रोस्ट्रक्चर है जो किस में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है स्टील में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टील में पाया जाता है, क्रिस्टलीय माइक्रोस्ट्रक्चर है। चलो नेक्स्ट है, बारूद बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? बारूद एक विस्फोटक होता है, इसको बनाने में पोटेशियम 75%, गंधक 10% और पीछे 15% होता है जो चारकोल और अन्य पदार्थ होता है। ये थे आज के क्वेश्चन। दोस्तों आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए वो आप कमेंट बॉक्स में लिखना, टोटल कितने आते हैं। और नेक्स्ट वीडियो जब भी होगा उसमें आप इस क्वेश्चन का आंसर देना। ये क्वेश्चन आपके लिए है कि पृथ्वी पर 90% प्रकाश संश्लेषण किन के द्वारा होता है? 4 ऑप्शन है, शैवाल, कवक, विषाणु और जीवाणु। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। नेक्स्ट वीडियो में जब भी आएगा उसमें आपको इसका राइट आंसर बताऊंगा और इसके बारे में चर्चा करेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करना, कमेंट में लिखना कैसा लगा, और कुछ अपनी भी राय हो तो ज़रूर बताना मुझे, और वीडियो को शेयर भी ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ। थैंक्स यू, बाय बाय।